सो आज के लेक्चर में हम लोग कुछ नील बोर मॉडल या लिमिटेशन लिमिटेशन ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल थोड़ा थोड़ा हम लोग पढ़ेंगे, है ना। और एट द एंड ऑफ द लेक्चर विल डिस्कस योर डाउट्स आल्सो। सो मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थियोरी। सो अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थियोरी व्हेन एनी चार्ज पार्टिकल, I'm repeating again, when any charged particle accelerate in external electric and magnetic field, it will lose its energy in terms of electromagnetic radiation, or it can lose its energy continuously also. So I'm repeating here, when, let's say, any charged particle when any charged particle accelerate in, let's say, external electromagnetic field or external electric and magnetic field, right? External electric and magnetic field means obviously कोई भी चार्ज पार्टिकल अपना इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्रिएट कर सकता था, बट एक्सटर्नल इन सेंस मींस इट इज लेट्स से इट मे बी द न्यूक्लियस का इलेक्ट्रिक फील्ड और समथिंग लाइक दिस, है ना। सो व्हेन एनी चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट इन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड इट will lose its energy you can say continuously it will lose its energy continuously in terms of electromagnetic radiation. So I'm repeating again, according to Maxwell electromagnetic theory, when any charged particle accelerate in external electric and magnetic field, it will lose its energy continuously in terms of electromagnetic radiation. In the case of Rutherford model also, you know, if you see, in the case of Rutherford atomic model, in the case of Rutherford atomic model also, this may be, suppose, nucleus which is positively charged, एंड इसके सराउंडिंग में, है ना, न्यूक्लियस के सराउंडिंग में लेट्स से वी हैव इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग अराउंड दिस, है ना, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग अराउंड दिस न्यूक्लियस। सो न्यूक्लियस एज ए चार्ज पार्टिकल विल क्रिएट इट्स ओन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, इट विल क्रिएट इट्स ओन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड सच दैट when electron is accelerating around nucleus, so do you think electron is accelerating here although it is moving with constant speed? The electron accelerate kar raha hai yahan? Yes sir. So we know, yes, electron, sir, is accelerating, yes, according to, let's say, centripetal acceleration, hai na.
So when electron is accelerating in this external electromagnetic field, it will lose its energy continuously in terms of electromagnetic radiation, move in a spiral, and should eventually fall into nucleus. Okay. So it should lose its energy continuously in terms of electromagnetic radiation. और इलेक्ट्रॉन ऐसा इवेंचुअली न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए था और यू कैन से द एटम विल बी कॉलैप्स. अच्छा ऐसा कहीं कहीं ना कहीं जूनियर क्लासेस में भी तुम लोगों ने पढ़ा है नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास से. सो रदरफोर्ड मॉडल इज अनेबल टू एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम. ना वो एक्सप्लेन ही नहीं कर पाया कि भाई इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के सराउंडिंग में कैसे रिवॉल्व कर सकता है कंटिन्यूअसली. है ना. सो अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल लेट्स से इट इज अनेबल टू एक्सप्लेन स्टेबिलिटी. अनेबल टू एक्सप्लेन स्टेबिलिटी ऑफ एटम. I'm repeating again, as per Maxwell electromagnetic theory is concerned, when any charged particle accelerate in external electric and magnetic field, it will lose its energy continuously in terms of electromagnetic radiation. For example, in the case of Rutherford atomic model, electron is accelerating around nucleus and in the electromagnetic field of the nucleus, and thus electron should lose its energy continuously. If electron lose its energy continuously, the atom should collapse eventually. And thus, according to Rutherford atomic model, atom ka stability explain nahi ho raha tha. So the another scientist, Niels Bohr, who used the concept of quantization of energy, quantization of angular momentum, and he proposed another atomic model known as Niels Bohr's atomic model. Ji yahan tak samjha hai aur likha hai ye sab? Yes sir. Yes sir. So should we move further? Yes. Yes sir. Yes sir. 2 minutes. Yes sir. Ha theek jaldi se likho beta. Sir, हाँ बोलो. What is the meaning of quantization? The quantization हम लोग last class में भी समझ रहे थे कि quantization का मतलब था कि भाई जो भी कोई physical properties है वो quantized है. Quantized means it can't have all the possible values, it have only some fixed values. जैसे आज के lecture में भी जब हम लोग quantization of angular momentum या energy पढ़ेंगे थोड़ा और समझ में आ जाएगा. है ना क्या. आई होप इतना तो लोगों ने लिखा है अब जो है ना. नेक्स्ट वन लेट्स से इट इज बोर्स एटॉमिक मॉडल या नील बोर्स एटॉमिक मॉडल. So it is Bohr's atomic model. So point is here, जो Rutherford atomic model था या after failure of Rutherford atomic model, जो अभी तक बड़ा अच्छा लग रहा था atomic model की यार it is something very similar to solar system, planetary model और सब अच्छी अच्छी बातें. But after the failure of this Rutherford model, no, मतलब there is a vacuum in atomic structures, है ना? मतलब कोई नया मॉडल समझने के लिए. Finally, Niels Bohr is another scientist जिसने यार सब कुछ explain करने के लिए तो नहीं, but we'll see the limitation of Bohr model also. According to Bohr's atomic model, if you see one of the few postulate related to this atomic model is the first postulate itself is you can say this atomic model is applicable
this atomic model is applicable only for single electron, you can say atom / ion. So this atomic model is applicable only for hydrogen like species, hai na, jisme ek hi electron hoga. So I'm repeating again, bhai Bohr ne bola ki main sare ke sare atoms ko to explain nahi kar sakta hu, but main hydrogen ya hydrogen ke jaisa जिसमें कोई एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, सिंगल इलेक्ट्रॉन, उसको जरूर एक्सप्लेन किया जा सकता था, है ना. फॉर एग्जाम्पल, दिस एटॉमिक मॉडल इज एप्लीकेबल फॉर हाइड्रोजन, दिस इज एप्लीकेबल फॉर ड्यूटेरियम, यू कैन से हैवियर आइसोटोप ऑफ द हाइड्रोजन, दिस इज एप्लीकेबल फॉर हीलियम प्लस, दिस मे बी एप्लीकेबल फॉर लिथियम 2+, दिस मे बी applicable even for sodium 10+, this may be applicable for uranium 91+, and so on. So you can say it is applicable only for single electron species, hydrogen like species, isme bas ek hi electron hai na. So sodium ke paas sab mila ke 11 electron the, after losing of 10 electrons only one electron remaining. Uranium initially consists 92 electrons, and after removal of 91 electrons, only one electron remaining. Now, the second postulate is, you can say electron can revolve. Electron can revolve around nucleus only in some, you can say fixed, only in some fixed and you can say stationary orbits. Electron can revolve around nucleus only in some fixed stationary and you can say circular orbit. Circular orbit such that the angular momentum such that the angular momentum of electron is, you can say, integral multiple of, let's say it is h divided by 2 pi. H is Planck's constant and you know the value of pi, hai na. Is statement ka hum log meaning samajh lenge ki electron can revolve around nucleus only in some fixed stationary orbits such that the angular momentum of this electron is integral multiple of h upon 2 pi. The vectors mein tum log ne dot product and cross product padha hai kya thoda sa? नहीं सर, थोड़ा सा एमएसट्रीज कंसर्न बहुत ज्यादा एम्फेसाइज करने की जरूरत नहीं है, बट लेट्स से मैं थोड़ा सा एक टर्मिनोलॉजी लिख देता हूँ, हाल फिलहाल नहीं भी समझोगे तो चलेगा, जैसे वेक्टर में क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ोगे समझ में आ जाएगा, है ना. जल्दी आने वाला होगा जो डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट है ना फिजिक्स में. सो एनीवे, द इलेक्ट्रॉन कैन रिवॉल्व अराउंड न्यूक्लियस ओनली इन सम फिक्स्ड स्टेशनरी सर्कुलर ऑर्बिट्स सच दैट द एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच अपॉन 2 पाई. नाउ आई कैन जस्ट ट्राई टू एक्सप्लेन समथिंग. दिस मे बी सपोज एनी सर्कुलर ऑर्बिट सच दैट, दिस मे बी सेंटर ऑफ द सर्किल.
और यहां कोई भी ऑब्जेक्ट है, लेट्स से मास m का, कोई भी ऑब्जेक्ट मास m का, एंड दिस मे बी लेट्स से इट्स वेलोसिटी वेक्टर. जो कैन वी से लीनियर मोमेंटम कितना होगा इस ऑब्जेक्ट का, इस ऑब्जेक्ट का लीनियर मोमेंटम कितना होगा, मास इनटू वेलोसिटी, मास इनटू वेलोसिटी हो जाता है ना. नाउ यू कैन अज्यूम कि भाई इसमें ये भी एक वेक्टर रहने वाला था. आई कैन से दिस विल बी पोजीशन वेक्टर विद रिस्पेक्ट टू सेंटर, सेंटर ऑफ द सर्किट है ना, आर आर एज ए पोजीशन वेक्टर. तो जैसा हम लोग लीनियर मोमेंटम डिफाइन कर पाते हैं फिजिक्स में, ऐसा ही एक टर्म हम लोग डिफाइन कर सकते थे एंगुलर मोमेंटम. जी ये सब आएगा डिटेल में फिजिक्स में, एंगुलर मोमेंटम, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, रोटेशन नाम का एक चैप्टर है अच्छा सा, है ना. सो एनीवे एंगुलर मोमेंटम इज डिफाइंड एज, लेट्स से इट इज रिप्रेजेंटेड बाय वेक्टर एज ए एल. जैसा यूजुअली लीनियर मोमेंटम हम लोग सिंबल क्या होता है, पी, स्मॉल पी. सो इसके लिए हम लोग यूजुअली जो सिंबल है इट इज कैपिटल एल. So capital L vector is defined as, let's say, R cross P. R, let's say, position vector and P उसका linear momentum vector. यार ये cross product अभी जल्दी ही physics में detail में पढ़ होंगे, but let's say as per chemistry is concerned, you can just write as per magnitude of this angular momentum is concerned. मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम इन सर्कुलर मोशन, द मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम इन सर्कुलर मोशन कैन बी जस्ट इक्वल टू लेट्स से एम वी आर. ये एक दो लेक्चर में जल्दी ही फिजिक्स में आ जाएगा कैसे आया है ना, बट अभी के लिए ऐसा याद भी रख सकते हो कि लेट्स से एंगुलर लीनियर मोमेंटम एम इन टू वी है, लेट्स से एंगुलर मोमेंटम एम वी आर है. हाल फिलहाल ऐसा समझ लोगे कि भाई लीनियर मोमेंटम लेट्स से एम वी हम लोग बोल रहे थे, तो एंगुलर मोमेंटम एम वी आर होता है ना. यस सर. ओके सो फॉर लेट्स से फर्स्ट ऑर्बिट, फॉर फर्स्ट ऑर्बिट you can say velocity of electron can be v1 and its radius may be let's say suppose r1, hai na, the radius may be suppose r1, ya hum log detail mein samajhne ke liye kuch aisa likhte hain ke ye jo angular momentum hai, hai na, the angular momentum of electron which may be let's say mvr should be integral multiple of h divided by 2 pi where this n can be 1 2 3 and so on. So we'll see this n will be nothing but number of orbit also. जो इंटीजर ही हो सकता है ना. सो एज पर सेकंड पॉइंट ऑफ बोर मॉडल इज कंसर्न, इलेक्ट्रॉन कैन रिवॉल्व अराउंड न्यूक्लियस ओनली इन सम फिक्स्ड स्टेशनरी ऑर्बिट्स नोन एज सर्कुलर ऑर्बिट्स, और उन्हीं ऑर्बिट में ये रिवॉल्व कर सकता है इलेक्ट्रॉन, इन विच एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच डिवाइडेड बाय 2 पाई. द आर, आर इज द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट, और यू कैन से इट इज पोजीशन वेक्टर विद रिस्पेक्ट टू सेंटर ऑफ द सर्किट, है ना. उसका जो मैग्नीट्यूड होगा इट विल बी रेडियस ओनली. ये वाला पॉइंट लिखा है तुम लोगों ने. yes, तो अभी के लिए एंगुलर मोमेंटम डिटेल में क्या होता है वो जानने का जरूरत नहीं है. यू कैन जस्ट अंडरस्टैंड इन सर्कुलर मोशन एंगुलर मोमेंटम इज एमवीआर, अदरवाइज विल सी सम साइन थीटा, उन सबका टर्म भी आएगा.
So next is sir, वो number of orbit is as good as number of octet, right? बेटर कुछ हम लोग समझेंगे, यहाँ octet octet का फंडा नहीं है क्योंकि यहाँ बस एक ही इलेक्ट्रॉन है ना? अच्छा हाँ, पूरे पूरे हम लोग इस बोर मॉडल में हम लोग एक ही इलेक्ट्रॉन की बातें करने वाले हैं सर। ओके, सो दिस मॉडल इज एप्लीकेबल ओनली फॉर सिंगल इलेक्ट्रॉन है ना। सर थर्ड, हाँ थर्ड पॉइंट है, हम बोलो लास्ट पिच पे एक सेकंड के लिए जा सकते हैं। हाँ बिल्कुल जा सकते हैं, ये देखो मुझे लिखा है ये सब हो गया सर। ओके, सो लेट्स से थर्ड पॉइंट रिलेटेड टू दिस इज व्हेन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम लेट्स से हायर ऑर्बिट टू लोअर ऑर्बिट, व्हेन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम हायर ऑर्बिट टू लोअर ऑर्बिट इट विल लूज इट्स एनर्जी। जैसे ये एनर्जी अभी कंटिन्यूअसली लूज करेगा कि डिसकंटिन्यूअसली लूज करेगा? एनर्जी है वो क्वांटाइज्ड है, तो जैसे हायर ऑर्बिट से लोअर ऑर्बिट पे जंप करता इट विल लूज इट्स एनर्जी, यू कैन से इन टर्म्स ऑफ it will lose its energy in terms of photon. Photon means discontinuously, and you can say exact energy is required to excite. Exact energy is required to excite electron from lower orbit to higher orbit. I'm repeating again. When electron jump from higher orbit to lower orbit, it will lose its energy in terms of photon. And exact energy is required to excite the electron from lower orbit to higher orbit. So exact energy is required to excite or to make jump electron from lower orbit to higher orbit. हाँ फरहान बेटा क्या कर रहा है बोर्ड पे तुम? एग्जैक्ट एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू एक्साइट इलेक्ट्रॉन फ्रॉम लोअर ऑर्बिट टू हायर ऑर्बिट। अच्छा इलेक्ट्रॉन जंप का क्या फंडा अभी देख लेंगे बेटा हम लोग। रिक्वायर्ड फोटोन, आपने कुछ डिसकंटिन्यूअस बोला हो, क्या था बेटा? फोटोन इज अ पैकेट ऑफ एनर्जी। पैकेट ऑफ एनर्जी मीन्स एनर्जी कंटिन्यूअसली लूज नहीं कर रहा है, एक बार लूज कर दिया है और फिर वो हायर ऑर्बिट से लोअर ऑर्बिट पे आ गया है। सो एग्जैक्ट एनर्जी रिक्वायर्ड टू एक्साइट इट फ्रॉम यू कैन से लोअर ऑर्बिट टू हायर ऑर्बिट। हम लोग समझ लेंगे कितना एनर्जी का जरूरत पड़ता है और जंप करने का मीनिंग क्या होता है ना। बट स्टेटमेंट लिखा है तुम लोगों ने कि व्हेन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम हायर ऑर्बिट टू लोअर ऑर्बिट इट विल लूज इट्स एनर्जी इन टर्म्स ऑफ फोटोन एंड द एग्जैक्ट एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू एक्साइट इट फ्रॉम लोअर ऑर्बिट टू हायर ऑर्बिट। यस सर। हां बोलो।
किसी को डाउट है कुछ? क्या क्या पढ़ा है तो जस्ट समराइज दिस है ना. अभी लिखा है बोलो. बस एक मिनट सर. अगर बोर को एक ही इलेक्ट्रॉन से काम था तो उसने मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का फॉर्मूला क्यों दिया? बोर ने कोई मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का फार्मूला नहीं दिया है ना? सर 2n स्क्वायर वो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल का कॉन्सेप्ट है बेटा, बोर मॉडल का कॉन्सेप्ट नहीं है ना. हां फिर हो गया ठीक है. वो बेटा नेक्स्ट मॉडल का कॉन्सेप्ट है, इसका नहीं है वो है ना. सो जो भी हम लोग ने बोर मॉडल में अभी तक तीन लाइन लिखे, तीन पॉइंट्स लिखे, उनका मीनिंग देखो थोड़ा बहुत समझ सकते हो. अच्छे से पहले समझो फिर डायग्राम भी ड्रॉ करना है ना. सो दिस मे बी सपोज द न्यूक्लियस हैविंग टोटल चार्ज एज लेट्स से प्लस जेड ई. एक्साइटेड स्टेट, इन सब का मीनिंग देखो हम लोग थोड़ा समझेंगे अभी. हरिप्रिया देखो पहले है ना. लेट्स से सपोज इट इज द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस का जो टोटल पॉजिटिव चार्ज है इट मे बी रिप्रेजेंटेड एज प्लस जेड ई. जेड इज द नंबर ऑफ प्रोटोन एंड ई प्लस इज द चार्ज ऑफ वन प्रोटोन. सो द टोटल चार्ज ऑन द न्यूक्लियस. दिस मे बी सपोज फर्स्ट सर्कुलर ऑर्बिट है ना. दिस मे बी सपोज फर्स्ट सर्कुलर ऑर्बिट. फर्स्ट सर्कुलर ऑर्बिट है यार. Similarly, this may be suppose second orbit and so on. Similarly, in general, this may be any nth orbit and so on. And let's say this may be suppose n tends to infinity orbit. So we can have many such orbit is possible in the case of Bohr model. Now, the radius of first orbit may be suppose R1. And if electron is moving in this orbit, suppose its velocity is V1. Same, this may be the radius of second orbit is let's say R2. And if electron is moving in this orbit, suppose its velocity is V2. Similarly, if electron revolve in, let's say, nth orbit in general, the radius of nth orbit may be Rn. And if electron is present in this nth orbit, let's say its velocity may be Vn. You know, suppose. Again, let's say the total energy of electron. Total energy of electron in first orbit may be suppose E1. In second orbit, total energy of electron may be written as E2. And let's say here it may be written as E1. The energy in nth orbit. The total energy of electron in nth orbit. फर्स्ट ऑर्बिट मीन्स यू कैन से इट इज एन का वैल्यू 1 है, ये एन का वैल्यू यहाँ 2 है, यहाँ मैं एन का वैल्यू इन जनरल एन लिख देता हूँ. सो एक तो ये समझ में आ रहा है कि मैनी ऑर्बिट्स कैन बी पॉसिबल फॉर ए गिवन इलेक्ट्रॉन डिपेंडिंग ऑन इट्स एनर्जी. नाउ इफ यू जस्ट ट्राई टू रिवाइज कि भाई ये क्वांटाइजेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम का मीनिंग क्या था है ना. So, quantization of angular momentum. No, quantization of angular momentum means if you see n ka value as 1, first orbit, here angular momentum can be equal to m times of V1 R1 and it is equal to just H divided by 2 pi. Similarly,
if you see, let's say n ka value as 2, means yahan mv2r2 hai, and it is equal to twice of h divided by 2 pi. Aisa hi in general, if it is mvnrn, it will be equal to nh upon 2 pi. Means in general, you can say angular momentum ke jo values ho sakte the, it is h divided by 2 pi, comma, twice of h divided by 2 pi, comma, thrice of h divided by 2 pi, and so on. So angular momentum can have only some fixed values. So in Bohr model, you can say electron ka jo angular momentum hai, wo quantized hai. ऐसा हम लोग लास्ट क्लास में भी समझ रहे थे ना, क्वांटाइजेशन का मीनिंग ना, क्वांटाइजेशन मींस इट कांट हैव ऑल पॉसिबल वैल्यूज, इट कैन हैव ओनली सम फिक्स्ड वैल्यूज. मुझे समझा है तुम लोगों ने कि भाई क्वांटाइजेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम का मीनिंग क्या था, है ना? यस सर. अच्छा, ऐसा ही इफ यू सी इट्स एनर्जी, है ना, टोटल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, सो इट इज लेट्स से रिलेटेड टू टोटल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन. टोटल एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, सपोज ये E1 इज द एनर्जी ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट, इट इज फाउंड टू बी लेस देन E2, फाउंड टू बी लेस देन E3, एंड सो ऑन. सो एज नंबर ऑफ ऑर्बिट इंक्रीजेस, एनर्जी विल कंटिन्यूअसली इंक्रीज. ये कितना एनर्जी का एग्जैक्ट वैल्यू होता है ये भी हम लोग कैलकुलेट करेंगे, बट एज as per number of orbit increases, energy will continuously increase. So can you suggest me electron should have minimum energy in which orbit? First orbit. So first orbit consists minimum energy, and thus it is also known as ground state, the minimum energy state, hai na? So first orbit is also known as ground state. ये जो सेकेंड ऑर्बिट है, इट इज नोन एज फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट. यू कैन से जो nth ऑर्बिट है, इट मे बी n-1th एक्साइटेड स्टेट. सो जो मिनिमम एनर्जी स्टेट है, n इक्वल टू 1, इट इज नोन एज ग्राउंड स्टेट. Second orbit will be first excited state. Third orbit will be obviously second excited state, and so on. So in general, nth orbit means n-1th excited state. So although Bohr model consists only one electron, but depending on the energy of electron, we can have many orbits requirement. Now here you can assume if, let's say, electron jump from, if electron jump from, let's say, for example, suppose third orbit to first orbit, do you think it will lose its energy? Because third orbit ka energy zyada hai. Yes sir. तो ये जो एनर्जी लूज करता इन टर्म्स ऑफ फोटोन एच न्यू, इट शुड बी एग्जैक्टली इक्वल टू E3 माइनस E1, है ना?
ये एग्जैक्टली उतने ही एनर्जी का फोटोन रिलीज कर देता जो डिफरेंस इन एनर्जी है. तो E3 मींस थर्ड ऑर्बिट का हायर एनर्जी है और फर्स्ट ऑर्बिट का लोअर एनर्जी है. सर एक्साइटेड स्टेट मतलब और ग्राउंड स्टेट में क्या डिफरेंस है? मतलब ग्राउंड स्टेट वो स्टेट है जिसमें मिनिमम एनर्जी है ना. तो मिनिमम एनर्जी मींस इलेक्ट्रॉन अगर खुद से रहना चाहेगा तो ग्राउंड स्टेट में रहना चाहेगा हर बार मिनिमम एनर्जी स्टेट में. बट इफ यू सप्लाई सम एनर्जी आइदर इन द फॉर्म ऑफ हीट आइदर इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशन सो इलेक्ट्रॉन कैन एब्जॉर्ब दिस एनर्जी एंड मे एक्साइटेड टू हायर एनर्जी ऑर्बिट है ना. यस सर. बट इन जनरल इलेक्ट्रॉन विल ट्राई टू रिटेन इट्स ग्राउंड स्टेट है ना. सपोज अगर हायर ऑर्बिट में चला भी जाएगा तो वापस इट विल बी डी एक्साइटेड अप टू ग्राउंड स्टेट है ना. सर इसको प्रूव कैसे किया? बेटा ये प्रूव मतलब प्रूव इन सेंस मींस इट इज जस्ट अ थियोरेटिकल मॉडल. किसी ने नहीं बोला कि एटम ऐसा है ना. बेटा ये बस एटॉमिक मॉडल है ना. Atomic model means with the help of this we can explain few properties of actual atom also. But uske bhi limitation hai, we'll see limitation of Bohr model bhi hai. So obviously ye atomic model jo banaya obviously scientist Niels Bohr ne, we'll see ki bhi kaise model banaya bhi hoga. Sir but ye to last model hai na matlab ekdam. Nahi last model nahi hai. Iske baad matlab latest. जो डिटेल में हम लोगों को पढ़ना है इस चैप्टर में इट इज क्वांटम मैकेनिकल मॉडल है ना. और वही क्वांटम मैकेनिकल मॉडल यार अभी तक तो नहीं है बट आई एम रिपीटिंग अगेन यार ये साइंस इज कंटिन्यूअसली इवॉल्विंग है ना. मे बी जब लोग आगे और ऑब्जर्वेशन देखें और एक्सपेरिमेंट करें तो मे बी क्वांटम मैकेनिकल मॉडल भी ऐसा हो कि वो सारी चीजें एक्सप्लेन ना कर पाए ना. तो शायद हम लोग कुछ और एटॉमिक मॉडल्स बनाने पड़ेंगे. तो जब तक हम लोग एटॉमिक मॉडल्स बनाते रहेंगे यार जब तक वो एकदम यू कैन से ना वो एंटमैन के जैसा छोटा होके हम लोग एटम के अंदर घुस के ना देख लेंगे क्या है ना. ओके सर. है ना. उसके अलावा तो बाकी सब ये हम लोगों का यू कैन से पोस्टुलेट्स या तो डेलिबरेटली देखो डेलिबरेटली ना इन सबको हम लोग को बोल रहे हैं कि एटॉमिक मॉडल्स हैं ये है ना. एटॉमिक मॉडल्स मींस वी डू नॉट नो कि एटम एग्जैक्टली कैसा है but this model can explain the properties hai na. So if you see let's say n tends to infinity orbit hai na. But ye is orbit ka meaning kya hone wala hai n tends to infinity. Ye jo last orbit hai so you can say the meaning of n tends to infinity orbit is you can say last possible orbit hai na. Is last possible orbit it may be treated as boundary of atom. अगर इलेक्ट्रॉन यहां चला जाएगा तो यू कैन अज्यूम वो एंड ऑफ द एटम पे है. मे बी ट्रीटेड एज बाउंड्री ऑफ एटम एंड हेयर यू कैन से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन इलेक्ट्रॉन एंड न्यूक्लियस will be negligible. Minimum भी नहीं बोलेंगे हम लोग उसको neglect ही कर सकते हैं चाहते हैं ना. Will be negligible. Negligible means यहाँ हम लोग assume कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन अगर n tends to infinity orbit में आ गया है it means शायद इलेक्ट्रॉन nuclear pull से बाहर चला गया है. तो you can say hydrogen atom can ionize है ना. वो H plus and free electron में लेट से convert हो गया है ना? सर हाँ बोलो सर वो orbit के बाद क्या लिखा है? The n tends to infinity orbit is the last possible orbit. It may
इट मे बी ट्रीटेड एज बाउंड्री ऑफ एटम. अच्छा सर. एंड एट हेयर इन दिस ऑर्बिट है ना, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन इलेक्ट्रॉन एंड न्यूक्लियस विल बी नेग्लिजिबल. So here, let's say force of attraction between electron and nucleus will be negligible. So, अभी हम लोग दो तीन लेक्चर बोर मॉडल ही पढ़ेंगे यार. बोर मॉडल एंड देन इट्स यूजेस, इट्स एप्लीकेशन, एंड देन क्वांटम मैकेनिकल मॉडल इज समथिंग बिग है ना. ये लिखा है तुम लोगों ने? Yes, sir. Okay. So the next thing is, हमने कुछ बोलना है? नहीं सर, मैं बोल रही थी कि लिख लिया. अच्छा, okay, good. है ना? So next thing is, you can say derivation of velocity and radius. Derivation of velocity and radius means velocity of electron in nth orbit and the radius of nth orbit. So again, you can imagine to do derivation, this may be, let's say, nucleus represented as plus ZE. And in general, you can assume it is nth orbit. In general, ये first हो सकता था second. That's why मैंने इसको nth लिख लिया है. In general, है ना? Here the radius may be, let's say, Rn. Here suppose electron is revolving around the nucleus with velocity of, you can assume it is Vn. As per the charge of electron is concerned, it is minus E. And suppose the mass of electron is, let's say, M. Well, actually, sirf electron hi revolve hota hoga ya nucleus bhi revolve hota hoga? Khali electron. Khali electron ki baat kar rahe abhi. Kya? Sirf electron hi hota hoga. एक्चुअली में शायद दोनों के दोनों रिवॉल्व करने चाहिए, दोनों के दोनों रिवॉल्व करने चाहिए अराउंड देयर कॉमन सेंटर ऑफ मास. सिंस अगर न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगा रहा है तो सेम इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस पे भी फोर्स लगा रहा है ना सर. बट इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल है ना, सो हाँ, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं बेटा कि रिवॉल्व तो कर रहा होगा शायद न्यूक्लियस, बट ना बराबर, बट हाँ नेग्लिजिबल. सो एटलीस्ट In derivation, in the first hand derivation, हम लोग assume करेंगे, है ना? In first hand derivation, हम लोग ऐसे assume करेंगे कि electron is revolving and nucleus will be stationary, है ना? बाद में हम लोग वो सब भी समझेंगे जब electron as well as nucleus दोनों common center of mass के about revolve कर रहे होंगे, तो derivation में क्या change होगा वो बाद में समझेंगे, है ना? बट अभी के लिए वी आर एज्यूमिंग न्यूक्लियस इज स्टेशनरी, है ना? ठीक है. सो द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन, कैन वी अप्लाई कूलम्स लॉ हियर? यस यस सर. तो ये हो जाता था मैग्नीट्यूड ऑफ के Q1 Q2 डिवाइडेड बाई, लेट्स से, आर स्क्वायर. ये हो जाता था फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एंड इट शुड बी इफेक्टिवली इक्वल टू, कैन वी से इट इज के जेड ई मल्टीप्लाइड बाई ई एंड डिवाइडेड बाई, लेट्स से, आर एन का स्क्वायर. हम लोगों ने न्यूक्लियस का जो चार्ज है वो पुट कर लिया z टाइम्स ऑफ e, इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज है वो हम लोगों ने पुट कर लिया e एंड डिवाइडेड बाय रेडियस, है ना? सच दैट ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है
इट कैन बी फर्दर समराइज एज के जेड ई स्क्वायर डिवाइडेड बाई आर एन स्क्वायर, है ना, डिवाइडेड बाई लेट्स से आर एन का स्क्वायर. ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, डू यू थिंक यही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सेंट्रीपिटल फोर्स है फॉर द इलेक्ट्रॉन, है ना? यही सेंट्रीपिटल फोर्स मींस इट इज द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इनटू इसके वेलोसिटी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय रेडियस, है ना? तो यही जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वही सेंट्रीपिटल फोर्स भी है. इफ यू क्रॉस मल्टीप्लाई यू विल गेट एम वी एन स्क्वायर टाइम्स ऑफ आर एन इज नथिंग बट के जेड E square and let's say it is the equation one you have. मैं equation one समझ में आ रहा है? हम लोगों ने force of attraction लिख लिया Coulomb's law के terms में and Coulomb's law का जो force of attraction है वही centripetal force है electron के लिए. Sir एक बार ना, दो जो electron और nucleus है उसके बीच में force of attraction है और यही yes. force of attraction let's say K Q1 Q2 divided by R square है ना? यही हो जाता K Z E square divided by R N square. Yes. और यही जो force है बच्चे, वही तो mass into acceleration है electron के लिए. तो मैं ऐसा लिख देता हूँ, it is M times of A, है ना? Centripetal acceleration. Yes sir. तो last में लोग पढ़ भी रहे, last to last में शायद, है ना? Yes yes. Okay. Now we have another equation related to velocity and radius as M V N R N, है ना? M V N R N should be equal to M V N R N should be equal to N times of H divided by 2 pi, है ना? And let's say it is equation 2 we have. ये सेकंड है क्वांटाइजेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, है ना? नाउ इफेक्टिवली वी हैव टू वेरिएबल, है ना? इफेक्टिवली वी हैव टू वेरिएबल वीएन एंड आरएन. तो इक्वेशन वन को इक्वेशन टू से अगर नो डिवाइड कर दें, है ना? सो यू कैन से इफ यू डिवाइड, ना, इफ यू डिवाइड इक्वेशन वन y equation 2, if you divide equation 1 y equation 2, left hand side में मेरे पास बच जाता vn सिर्फ, है ना? left hand side में. Can you suggest me right hand side में क्या बचेगा? बच्चे right hand side में क्या बचेगा यहाँ? kz square 2 pi upon ये हो जाता शायद 2 पाई के जेड ई स्क्वायर डिवाइडेड बाई एन एच डिवाइड बाई एन एंड डिवाइड बाई एच, है ना? तो शायद मेरे पास वेलोसिटी का कुछ इस टाइप का एक्सप्रेशन आ जाता है ना. एक कल्पा क्या हुआ तुम्हें? सो डिवाइड लेट्स से इक्वेशन वन बाय इक्वेशन टू और ये जो वेलोसिटी है इट कम्स आउट टू बी टू पाई के जेड ई स्क्वायर डिवाइड बाय एन एच. अच्छा, हाउ वी कैन फाइंड आउट द रेडियस? ये तो लेट्स से वेलोसिटी का एक्सप्रेशन आ गया, हम लोग रेडियस कैसे पता कर सकते थे इसका? मतलब आइदर इक्वेशन वन या इक्वेशन टू में, है ना? आइदर इक्वेशन वन या इक्वेशन टू में हम लोग ये वेलोसिटी का वैल्यू पुट कर दें. Yes, so let's say from you can say equation one, equation one में ऊपर का नहीं लिखा था, ऊपर का नहीं लिखा था तुम लोगों ने अभी. रुको एक मिनट भाई, देखो सब अभी आ जाएगा ना सर. दो मिनट रुको बस. अच्छा ठीक,
Yes, sir. Done. Okay. So let's say from you can say equation one, है ना? इक्वेशन वन से हम लोग आइडिया समझ सकते थे कि रेडियस का टर्म कैसे आता. सो फ्रॉम लेट्स से इक्वेशन वन या टू में हम लोग पुट कर लेते हैं, क्योंकि टू में पुट करने से स्क्वायर पड़ेगा, है ना, स्क्वायर नहीं करना पड़ेगा, शायद थोड़ा आसान होगा. बोल तो दोनों से आंसर तो सेम ही आएगा. सो लेट्स से फ्रॉम इक्वेशन टू इट इज m, और ये वेलोसिटी का वैल्यू हम लोग यहाँ पुट कर देते हैं, ये 2 पाई के z e स्क्वायर डिवाइडेड बाय n h वेलोसिटी टाइम्स ऑफ r n एंड शुड बी इक्वल टू n h डिवाइडेड बाय 2 पाई. तो यहां से शायद हम लोग को रेडियस का वैल्यू भी एक आ जाता. सो फ्रॉम हेयर r n शुड बी इक्वल टू यू थिंक कुछ टर्म ऐसा आएगा n स्क्वायर h स्क्वायर होल डिवाइडेड बाय 4 pi square m, e square, और एक टर्म और आएगा शायद z, है ना. तो मेरे पास ये वाला एक्सप्रेशन आ जाता रेडियस के लिए. So this will be, let's say, suppose, मेरे पास वेलोसिटी भी है और मेरे पास अब रेडियस का एक्सप्रेशन भी है. जब धीरे धीरे आज क्वेश्चन करते करते तुम लोग को आइडिया ये लग जाएगा कि हम लोग को कितना एक्सप्रेशन याद रखना है, क्या याद नहीं रखना है, है ना. हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे इसके बेस पे, थोड़ा आइडिया समझ में आएगा, है ना. सर इधर जेड वन होगा ना. बेटा जेड वन भी हो सकता है, जेड टू भी हो सकता है. जेड इज नंबर ऑफ प्रोटोन, है ना. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन तो न्यूक्लियस में कितने भी हो सकते हैं. हाँ, इलेक्ट्रॉन बस एक ही रहेगा यहाँ सब जगह, है ना. सर k क्या होगा? k बेटा प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता था, कूलम्स लॉ वाला. कितना था उसका वैल्यू k का? 9 into 10 to the power 9. Now let's say to summarize again, you can say velocity v n is equal to 2 pi k e square divided by h times of z upon n, है ना. ये जो velocity का value है, it is 2 pi k e square and then times of z upon n. और यहां जो radius है r n, इसको मैं लिख सकता था h square divided by 4 pi square mass of electron and it is k and that is e square times of n square divided by z, है ना. तो मेरे पास एक velocity का eventually expression है और ऐसा एक expression अब मेरे पास radius का है. Radius of let's say any orbit in terms of n and in terms of let's say z. यहां जो constants involve हैं, उनके कुछ कुछ के values obviously we know, है ना. जैसा if you see as per the value of pi is concerned, pi का value we know it is 3.14. E का value is 1.6 × 10⁻¹⁹ coulomb. K का वैल्यू इज 9 × 10⁹ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर इन ऑब्वियसली एसआई यूनिट्स, है ना. M जो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इट इज 9.1 × 10⁻³⁻³ केजी. और क्या बचा है भाई इसमें, कौन सा कांस्टेंट बच गया है? H, प्लैंक्स कांस्टेंट. यस सर, H कांस्टेंट इज 6.626 × 10⁻³⁻¹⁴ जूल्स सेकंड, है ना. अच्छा, ये सारे वैल्यूज अगर हम लोग यहाँ पुट कर दें, है ना, ये सारे वैल्यूज अगर हम लोग यहाँ पुट कर दें, तो वी एन का वैल्यू कम्स आउट टू बी 2.18 × 10⁻⁶ टाइम्स ऑफ जेड अपॉन एन मीटर पर सेकेंड. ऑब्वियसली ये कांस्टेंट के सबके वैल्यूज अगर हम लोग इस एक्सप्रेशन में पुट कर देते
तो ये वेलोसिटी का वैल्यू आ जाता 2.18 × 10⁶ जेड डिवाइडेड बाई एन मीटर पर सेकेंड. सिमिलरली एज पर इट्स रेडियस इज कंसर्न दिस आर एन कम्स आउट टू बी this rn comes out to be 0.529 × 10⁻¹⁰ n square divided by z this much of meters. तो ये जो rn है radius वो कुछ उस range में चला जाता. हम लोग चाहते तो इवेंचुअली रेडियस को अप्रोक्सीमेटली हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं हमेशा 0.53 है ना, 0.529 को 0.53 लिख लेते हैं. 0.53 एन स्क्वायर डिवाइडेड बाई जेड इन द यूनिट ऑफ लेट्स से एंगस्ट्रॉम है ना, 10⁻¹. हाँ बोलो सर. आपने आर एन इक्वल्स टू 0.529 × 10⁻¹ एन स्क्वायर बाय जेड लिखा, पर फिर नीचे एम क्यों है? एम एम बेटा मीटर, मीटर में है वो, एम मास नहीं है. अब यूनिट लिख रहे हो? ओके सर. बेटा वो यूनिट है, मीटर स्लेट्स है ना. नहीं बाकी बच्चे भी ख्याल रखना है ना, वो एम मीटर है बेटा, वहां यूनिट में है ना, रेडियस उतना मीटर. हाँ भाई किस बच्चे को डांट पड़ रही है मम्मी से, कौन बच्चा है ये? सर ये वेलोसिटी देखिए कुछ ज्यादा ही हाई नहीं लग रही है? मतलब बेटा वेलोसिटी ऑब्वियसली उस रेंज में ही होगा. सर जितना हाई वेलोसिटी उतना हाई मतलब उतना जल्दी वो एनर्जी लूज करेगा. हाँ. तो वो जल्दी अंदर आएगा. हाँ. तो हम लोग देखेंगे यार उसी रेंज में वेलोसिटी है, बट ये अभी भी जो स्पीड ऑफ लाइट से है वो कम से कम 1/100 टाइम है ना. यस सर. यस वो तो अलग ही लेवल. ठीक मतलब इवेंचुअली शायद तुम लोगों को जो थोड़ा सा और याद रखना होगा है ना, इवेंचुअली जो तुम लोगों को थोड़ा सा और याद रखना होगा वो कुछ इस टाइप का कि जो वेलोसिटी है vn it will be proportional to z divided by n and radius will be proportional to n square divided by z hai na. to mere paas velocity jo hai baki to proportionality constant hai and you can remember this constant ke values also hai na. to velocity is proportional to z upon n and radius is proportional to n square divided by z. वैसे हम लोग कुछ 5 to 6 क्वेश्चंस करेंगे जितना भी हम लोग ने वेलोसिटी एंड रेडियस वाला टर्म अभी तक पढ़ा है उससे रिलेटेड है ना. सर अगर हम लोग ने n की वैल्यू चेंज हो जाए वेलोसिटी और रेडियस भी चेंज हो जाएगा? हाँ हाँ देखो अभी होगा ना, तो उस क्वेश्चन से हम लोग करेंगे तो यू विल गेट आइडिया कि कैसे चेंज होता है. सर ये जो फॉर्मूला हमने डिराइव किया है हम हाइड्रोजन के लिए एज इट इज ले सकते हैं ना, क्योंकि यहां तो 1 होगा. यस यस हाइड्रोजन के भी ले सकते हैं हम लोग, बहुत सारी चीजों के लिए लेंगे अभी देखो है ना. इतना लिखा है जो बोर्ड पे लिखा है तुम लोगों के पहले? यस. ओके सो द फर्स्ट क्वेश्चन जो रिलेटिवली आसान होने वाला है, इट्स द फर्स्ट इज फाइंड आउट लेट्स से वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन let's say you can say 46th orbit and 46th orbit of uranium 91+. Find out the velocity of electron in 46th orbit of uranium 91+. Sir, 4.36 × 10⁶. Yes, sir. In meter per second, obviously, you know. Yes. That this question is
जस्ट गिव यू सम आइडिया कि भाई हम लोग उस फार्मूले में जेड का वैल्यू क्या पुट करते हैं और एन का वैल्यू पुट क्या करते हैं, है ना. तो द पर्पस पर्पस ऑफ द फार्मूला इज, लेट्स से वी नो वी एन वेलोसिटी इज 2.18 into 10 to the power 6 times of z divided by n meter per second. मेरे पास ये फार्मूला है और मैं यहाँ पुट कर दूंगा भाई, आ जाएगा 2.18 into 10 to the power 6. यूरेनियम के लिए एटॉमिक नंबर कैसे पता चलेगा कितना होता है? यूरेनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है कैसे पता चलेगा मुझे? एक तो बड़ा आसान है भाई, प्लस इलेक्ट्रॉन दिए उससे एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा 91. एक तो बड़ा आसान है कि 91 इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद भी, है ना, 91 इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद भी उसमें एक इलेक्ट्रॉन है अभी, है ना. तो पहले 92 होने चाहिए या 92 प्रोटॉन है अभी भी, एंड देन डिवाइड बाय 46, सो 46 ऑर्बिट. So it comes out to be 4.36 into 10 to the power 6 meter per second will be the velocity, है ना, velocity of electron. भाई ऐसा question शायद सब बच्चों को करना पड़ेगा, ये तो आसान था, है ना. सर n का वैल्यू क्या, मतलब कैसे निकला? एन देखो लिखा था ना कहीं 46 ऑर्बिट गिवन है ना, 46 ऑर्बिट नंबर ऑफ ऑर्बिट होता है. ओके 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 सॉरी. आई होप इस क्वेश्चन की हेल्प से एटलीस्ट तुम लोग फार्मूला अप्लाई करना तो सीख लोगे, है ना. यस सर. कि उसमें जेड का वैल्यू हम लोग क्या पुट करते थे और एन का वैल्यू पुट क्या करते थे एटलीस्ट. सो सेकंड क्वेश्चन बेस्ड ऑन दिस इज, लेट्स से फाइंड आउट distance between, find out distance between, you can say first and second orbit, first and second orbit of hydrogen atom, and also find out distance between, you can say second and third orbit. Obviously hydrogen ke liye hai, na. So tum logo ko distance between, let's say first and second orbit find out karna. Sir, first ka 1.59 angstrom. Haan, 1.59 aa jayega. Aur aisa second ka bhi bata sakte ho tum log. Haan sir, ek minute. Sir, kuch 2.65 around. हाँ, 2.65 आ जाएगा. 2.64. Yes, तो ये क्वेश्चन भी आसान लग रहा था क्योंकि जो फर्स्ट पार्ट है वो क्या हो जाता है, मेरे पास R2 माइनस R1 है ना, the distance between first and second orbit. So it is approximately 0.53 times of, ना, 0.53 times of n square means ये हो जाता 2 square divided by, let's say, hydrogen means वहाँ z का वैल्यू 1 है and it will be 1 square divided by 1, है ना? So which comes out to be approximately 1.59 angstrom, है ना? Similarly, the distance between second and third orbit is, it is R3 minus R2. And this R3 minus R2 is 0.53 times of, let's say, 3 ka square divided by 1 minus 2 ka square divided by 1. And it comes out to be approximately 2.65 angstrom. Hai na? Bhai, aisa shayad aa jayega sare bachcho ko, hai na? ये डिस्टेंस बिटवीन फर्स्ट एंड सेकंड ऑर्बिट था, दूसरा वाला डिस्टेंस बिटवीन सेकंड एंड थर्ड ऑर्बिट है. फर्दर कैन वी से ये जो R2 माइनस R1 है एंड ये जो डिस्टेंस है R3 माइनस R2, इन दोनों डिस्टेंस में से कौन सा डिस्टेंस ज्यादा है यार? सेकंड वाला. सेकंड है ना, सेकंड वाला. तो यू कैन से द स्पेसिंग बिटवीन फर्स्ट एंड सेकंड ऑर्बिट is found to be smaller than the spacing between third and second orbit. Huh? Yes, sir.
वैसे इस क्वेश्चन में किसी को कुछ डाउट है? नो सर. नो सर. ओके, लेट्स से मूव टू थर्ड क्वेश्चन. इज इफ लेट्स से वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन थर्ड ऑर्बिट ऑफ हीलियम प्लस इज लेट्स से सपोज वी नॉट, देन फाइंड आउट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सेकेंड ऑर्बिट ऑफ यू कैन से लिथियम टू प्लस. If velocity of electron in third orbit of helium plus is V naught, then you have to find out the velocity of electron in second orbit of lithium 2 plus. So you have to find out your answer in terms of V naught. तुम लोग को इसका जो आंसर पता करना है वो V naught के टर्म्स में ही पता करना है ना. सर वन अपॉन वी नॉट? अरे वन अपॉन वी नॉट तो डायमेंशनली रॉन्ग है भाई. तुम लोग को एग्जैक्ट वैल्यू नहीं फाइंड आउट करना है, यू हैव टू फाइंड आउट योर आंसर इन टर्म्स ऑफ वी नॉट, है ना. So 9/4 V naught. Yes, है ना? ऐसा आंसर आना चाहिए. 9/4 V naught. So you can say in general V n will be proportional to Z divided by n, है ना? ये proportionality constant तो as it is रह जाता. Or you can say V 2 divided by V 1 will be nothing but Z 2 divided by n 2. And whole divided by Z1 divided by N1. Proportionality constant cancelled out ho jata. So you can say velocity in the case of lithium 2 plus is to velocity in the case of helium plus should be equal to. Lithium plus ke liye Z ka value 3 hai. So 3 divided by 2. और हीलियम के लिए Z का वैल्यू 2 था और उसके थर्ड ऑर्बिट के लिए हम लोग को फाइंड आउट करना था, तो ये आ जाता 9/4. सो वेलोसिटी इन द केस ऑफ लिथियम 2 प्लस इज 9/4 टाइम्स ऑफ लेट्स से V नॉट. आई होप ऐसा क्वेश्चन भी तुम लोग कर लोगे शायद, है ना. यस सर. ओके. यस सर. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2 सेकंड, 1 सेकंड लिखने दीजिए. So in the case of let's say 9th example, yeah, sorry, 4th example is let's say if, you know, suppose you can assume a hypothetical word hai abhi. So if mass
mass of electron is doubled. If mass of electron is doubled and charge of both, you can say proton and electron, is tripled. Mass of electron, let's say, मैंने double कर दिया है, suppose hypothetically, and charge of both proton as well as electron triple कर दिया है, then let's say find out, you can say suppose R2 of lithium 2+. तो इस हाइपोथेटिकल सिचुएशन में तुम लोग को सेकंड ऑर्बिट का रेडियस पता करना है लिथियम 2+ के लिए, तो लेट्स से सपोज हाइपोथेटिकली मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को डबल कर दिया गया है और चार्ज ऑफ बोथ प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन को ट्रिपल कर दिया गया है, देन यू हैव टू फाइंड आउट सेकंड ऑर्बिट का रेडियस ऑफ लिथियम 2+. इस तरह के क्वेश्चंस करने के लिए तुम लोगों को शायद रेडियस का पूरे एक्सप्रेशन की जरूरत पड़ने वाली है. द पॉइंट इज, यहां जो रेडियस था लेट्स से Rn, विच इज इक्वल टू h² / 4π² mkz e² / मतलब ये कुछ ऐसा फार्मूला था शायद, है ना, ऐसा ही था रेडियस का फार्मूला. Yes. अच्छा, इसमें z नहीं था उधर, z बाहर नहीं होगा क्योंकि z हम लोगों ने बाहर भी लिख रहे हैं, है ना, ठीक है, तो यहाँ z नहीं होगा. सो h² 4π² mk² n² / z. सो फ्रॉम हेयर कैन वी से कि भाई ये जो r n है इट इज inversely proportional to mass of electron as well as it is inversely proportional to charge of electron as well as proton ka multiplication, hai na? Yes sir. So can we say now ye jo modified hai, in modified this Rn dash should be equal to, ये आर एन कितना होना चाहिए था डिवाइडेड बाई, डिवाइड बाई हाउ मच, अभी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को डबल कर दिया है और चार्ज को ट्रिपल कर दिया है, तो कैन वी से इसको मैं 2 से डिवाइड करना चाहिए और 3 के स्क्वायर से भी डिवाइड करना चाहिए, तो दिस शुड बी लेट्स से आर एन डिवाइडेड बाई 18, है ना, Rn divided by 18 means, yes, sir. Now you can apply this formula as 18 times of 0.53 times of n square. Lithium के लिए n का value 3 है, so हम लोग को second orbit के लिए find out करना है. So second orbit means let's say it is 2 का square divided by z as 3. This much of angstrom should be your answer, है ना? तो एक बार फिर से बता दोगे क्वेश्चन? लास्ट वाला एक बार फिर से. हाँ बेटा, मैं फिर से रिपीट करता हूँ. एक तो मुझे रेडियस का एक्सप्रेशन से मुझे मालूम हुआ कि जो रेडियस ऑफ ऑर्बिट है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है और वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू इलेक्ट्रॉन के चार्ज का स्क्वायर है ना, ये तो दिख रहा है ना इस फार्मूले में. यहाँ देखो डिनोमिनेटर में ई स्क्वायर है और यहाँ डिनोमिनेटर में m भी है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन. अच्छा सर, तो वो फार्मूला का उसे देखने के लिए था. हाँ, तो हम लोगों ने उस फार्मूले को मॉडिफाई कर लिया है कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन चेंज करने से या चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन चेंज करने से फार्मूले पे इफेक्ट क्या आने वाला है ना? हम लोगों को कांस्टेंट को मतलब नहीं पकड़ना है बेटा, कांस्टेंट तो बाकी सेम ही रहेंगे, है ना. हाँ. तो मैं जब एग्जाम में वापिस से ये सब मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ा कांस्टेंट को तो बहुत टाइम लगेगा, है ना. हाँ सर, तो हम लोग कुछ वैसी कोशिश करेंगे ना कि जो हमारे पास एग्जिस्टिंग डेरिवेशन है उसी को बस थोड़ा सा मॉडिफाई कर ले हम लोग, है ना.
Are you getting my point? Yes, sir. The, sir, hello? What square by 6 होगा ना? मैं 6 क्यों होगा? मेरे पास e का स्क्वायर नहीं करना पड़ेगा. तो मैंने अगर ट्रिपल किया है o ट्रिपल किया है तो ट्रिपल इनटू ट्रिपल 9 टाइम हो जाएगा वो. हाँ सर. मतलब वो e का स्क्वायर है नीचे. सर फिर z का भी जो 3 टाइम्स होगा क्योंकि वो प्रोटॉन्स का चार्ज होगा न्यूक्लियस. z देखो ध्यान से देखो ना, z प्रोटॉन का चार्ज नहीं होता है, z नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है ना. e प्लस होता है चार्ज ऑफ वन प्रोटॉन है ना. z तो नंबर ऑफ प्रोटॉन है बस. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन चेंज नहीं किए हम लोगों ने. नंबर ऑफ प्रोटॉन तो लिथियम में 3 ही है, एटॉमिक नंबर उसका. अभी कितना आ रहा है आंसर अक्षत? 4 पिकोमीटर. हाँ सर, शायद 4 पिकोमीटर आ रहा है. अच्छा, ये और बच्चों को भी आंसर आ रहा था. सर 0.019 एंगस्ट्रॉम. भाई देखो, कुछ बच्चों को अलग आंसर भी आ रहा है, ध्यान से देखो है ना. किसी किसी को 0.19 ऐसा कुछ आंसर भी आ रहा है. नहीं सर, 4 ही आएगा. 4 आ रहा है. 53 और 18 into 3 कैंसिल कर दिया. एप्रोक्स में 4 ही आएगा. 4 एंगस्ट्रॉम ऐसा? बाकी बच्चे अपनी कैलकुलेशन चेक करेंगे, इतना ही आना चाहिए ना, अराउंड 4 पिकोमीटर. ऐसे ऐसे क्वेश्चन तुम लोग ट्राई कर लोगे अपने आप से बाद में. yes, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे अब जा करने के लिए है ना. अच्छा, एज पर योर टेस्ट इज कंसर्न, बोर मॉडल नहीं आएगा टेस्ट में 17th को है ना. तो 17th के टेस्ट में जो प्री बोर मॉडल मीन्स अप टू प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी तक ही आएगा है ना. सर सर कैसे करना है वो भी नहीं समझ रहा. वो सारे इंस्ट्रक्शंस तुम्हें समझा दिए जाएंगे बेटा. पहले तुम्हारा लॉगिन आईडी का रजिस्ट्रेशन होगा और सब कुछ होगा, उसके बाद कर पाओगे ना. अभी अभी 17th टाइम है भाई, अभी है ना. टेंशन मत. सर वो जो कैलेंडर बनाया है उसमें उसका क्या करना है? ये जो कैलेंडर का ना, धीरे धीरे बता दिया जाएगा, टेंशन ना लो. बहुत कुछ हो रहा है बैकग्राउंड में ना, अभी पहले पढ़ाई पे ध्यान दो तुम लोग है ना. अच्छा ठीक है, धीरे बता दिया जाएगा क्या कैलेंडर है. So anyway, ये जो रेडियस है इट इज अराउंड 4 पिकोमीटर एंड 0.04 एंगस्ट्रॉम. ये शायद यही आंसर होना चाहिए, बाकी बच्चे अपना कैलकुलेशन चेक करना है ना. सो एनीवे वी कैन सी फ्यू ग्राफ्स आल्सो, ग्राफ्स रिलेटेड टू वेलोसिटी, ग्राफ रिलेटेड टू रेडियस और समथिंग लाइक दिस है ना. जो ग्राफ भी उतना ही इंपॉर्टेंट है एज पर साइंस इज कंसर्न, सिंस ग्राफ से हम लोग को आइडिया लगता है कि वेलोसिटी कैसे वेरी हो रहा होगा, रेडियस कैसे वेरी हो रहा होगा, समथिंग लाइक दिस है ना. सो ग्राफ रिलेटेड टू वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, रेडियस ऑफ द ऑर्बिट और समथिंग लाइक दिस है ना. सो फर्स्ट ग्राफ वी कैन ट्राई टू ड्रॉ रिलेटेड टू वेलोसिटी, एंड वी नो वेलोसिटी इक्वल टू लेट्स से 2.18 इंटू 10 टू द पावर 6 times of z divided by n meter per second है ना. ये velocity है, velocity of electron in any nth orbit. Now suppose yes, उधर उतना ही आना चाहिए बेटा ना, 0.039, so you can say around 4 picometer. अच्छा, यहाँ graph में भी हम लोग दो different type के graph अभी draw कर सकते थे. On this axis let's say it is velocity, and on this axis let's say suppose it is you can take z. और मैं एक और graph यहाँ बना सकता था. On this axis let's say it is velocity, and on this axis let's say it is n. अच्छा, first वाले graph के लिए
लेट्स से एन कांस्टेंट है, फर्स्ट वाले ग्राफ के लिए लेट्स से एन कांस्टेंट है और दूसरे वाले ग्राफ के लिए यू कैन अज्यूम लेट्स से सपोज जेड कांस्टेंट है ना। अच्छा ऑल्दो यहां स्मूथ कनेक्टिंग ग्राफ का कोई मीनिंग नहीं है, आई एम रिपीटिंग अगेन, ऑल्दो यहां स्मूथ कनेक्टिंग ग्राफ का कोई मीनिंग नहीं है क्योंकि एन एन कोई रियल नंबर नहीं है ना, ये तो फिक्स इंटीजर है ना, फर्स्ट ऑर्बिट सेकंड ऑर्बिट थर्ड ऑर्बिट है ना। मतलब पॉइंट इज, मतलब मैं चाहूं तो मुझे कुछ ऐसा टेक्निकली यहां लिखना चाहिए, ये एन इक्वल टू वन, ये एन इक्वल टू टू, एन इक्वल टू थ्री, एन इक्वल टू फोर, ये एन इक्वल टू वन, ये एन इक्वल टू टू, एन इक्वल टू थ्री एंड एन इक्वल टू फोर। तो इन लाइंस के बीच में कहीं ग्राफ एग्जिस्ट करना नहीं चाहिए ना, मिनिमम एन का वैल्यू वन ही है ना, और नंबर ऑफ ऑर्बिट 1.5 1.6 ऐसा नहीं हो सकता है। बट जस्ट टू हैव सम आइडिया है ना, बट जस्ट टू हैव सम आइडिया कि भाई लेट्स से ये कैसे वेरी होगा वी एन एन के साथ। एज एन इंक्रीजेस है ना, एज पर दिस फार्मूला इज कंसर्न, एज एन इंक्रीजेस वेलोसिटी विल इंक्रीज और डिक्रीज, ये अगर हम लोग देखेंगे तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ है ना। यस यस सर, यहाँ डिनोमिनेटर में था एन है ना, तो जैसे जैसे मैं एन का वैल्यू बढ़ाता वेलोसिटी कंफर्मली कम होने वाला है। ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ हो सकता है क्या? स्टेट लाइन ग्राफ होने के लिए ये थोड़ा टेंथ में पढ़ा होता ना कि लीनियर इक्वेशन के लिए ही स्टेट लाइन ग्राफ होता है। मतलब अगर मेरे पास y इक्वल टू सम के एक्स है और y का पावर भी वन है और x का पावर भी वन है तो ही ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा ना बस। यस सर, यस सर। और अगर y इक्वल टू सपोज k डिवाइडेड y x है तो ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ नहीं हो सकता है ना। नहीं होता। क्या होता है ये ग्राफ का नाम क्या होता है, किसी बच्चों को आइडिया है? पैराबोला। पैराबोला तो नहीं नाम होता है, क्या नाम होता है भाई, कोई और अच्छा बच्चा? एनीवे ये जो ग्राफ आएगा, पहले मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूं, ये ग्राफ ऐसा आएगा है ना, इसी को हम लोग कुछ, यस अक्षा, ये इस बच्चे को पता है ना, अक्षा पाठक, ये ग्राफ का नाम होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ना, पढ़ोगे बट ये ग्राफ का नाम होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है ना। सर रेक्टेंगुलर क्यों? यार हाइपरबोला और भी टाइप के होंगे, हम लोग समझेंगे है ना, कॉनिक सेक्शन में बहुत बड़ा पार्ट है हाइपरबोला, पढ़ोगे, बट दिस ग्राफ इज नोन एज रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है ना। ओके सर। तो इसमें एन इंक्रीज होगा तो वेलोसिटी डिक्रीज होगा, जैसे एन टेंस टू इन्फिनिटी होगा इस ग्राफ के अकॉर्डिंग है ना, इस ग्राफ के अकॉर्डिंग जैसे ही एन टेंस टू इन्फिनिटी होगा वेलोसिटी कितना हो जाएगा? जीरो। और ऐसा ही एज एन टेंस टू जीरो हियर वेलोसिटी शुड टेंस टू इन्फिनिटी, बट एन कभी जीरो को अटेन नहीं कर रहा है ना, एन का मिनिमम वैल्यू क्या है? बट लेट्स से थियोरेटिकली है ना, थियोरेटिकली सर, बट हमने इधर एन कांस्टेंट लिया है ना। किसका बेटा? इधर एन कांस्टेंट है ना। ओ हम लोगों ने ये कहीं जेड की बातें हम लोगों को करनी चाहिए थी पहले वाले केस में, या हम लोग ऐसा करते हैं, रुको है ना, हमने थोड़ा गड़बड़ कर दिया है ग्राफ ड्रॉ करते समय, इमोशंस में हम लोग बहे हैं थोड़ा सा, तो ये एन होना चाहिए है ना। हाँ गुड है ना, ये एन होना चाहिए और ये जेड इक्वल टू कॉन्स्टेंट का ग्राफ बना दिया हम लोगों ने पहला है ना, तो बड़ा थोड़ा सा करेक्शन करना हम लोगों ने यहाँ, एन एन इक्वल टू कॉन्स्टेंट है और यहाँ ये जेड है, गुड है ना, अभी ठीक हो गया? हाँ सर। तो जो पहला वाला ग्राफ है वो जेड इक्वल टू कॉन्स्टेंट के लिए बनाया हम लोगों ने, जहां हम लोग एन को वेरी कर रहे थे। अच्छा दूसरे वाले ग्राफ में, दूसरा वाला ग्राफ लेट्स से vn वर्सेस z का है, वो ग्राफ कैसा आना चाहिए? स्ट्रेट लाइन। तो ये पक्का स्ट्रेट लाइन आना चाहिए था टेंडिंग टू ओरिजिन है ना, तो
तो मैं थोड़ा सा और बताता हूँ कि फर्स्ट वाले ग्राफ का नाम होता है हाइपरबोला और जो दूसरा वाला ग्राफ है ऑब्वियसली यू कैन से इट इज स्ट्रेट लाइन. अच्छा, ये जो स्ट्रेट लाइन वाला ग्राफ है यहाँ तो पक्का पक्का दिख रहा है यार मुझे कि जैसे जैसे मैं एन जेड का वैल्यू इंक्रीज करता है ना, जैसे जैसे हम लोग जेड का वैल्यू इंक्रीज करते वेलोसिटी विल इंक्रीज, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. और यहां भी हम लोग लिख सकते थे ऐसा एज जेड टेंस टू इन्फिनिटी, जेड टेंस टू इन्फिनिटी this velocity will also tends to infinity and as z tends to zero this velocity is also tends to zero. See, velocity ke graph samajh mein aa rahe hain kaise honge? Yes sir. So sir, सकते कि वेलोसिटी और जो नंबर ऑफ ऑर्बिट जो कांस्टेंट है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, बट नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और ऑर्बिट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. हां बिल्कुल, हम लोग बोल सकते हैं बेटा कि जब z कांस्टेंट है तो वेलोसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू n है, और जब n कांस्टेंट है तो वेलोसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू z है ना. बिल्कुल बोल सकते हैं. अच्छा, जैसे जैसे ये देखो हम लोग समझेंगे जो स्ट्रेट लाइन वाला ग्राफ भी है, पर ये लिखा है जो बोर्ड पे डायग्राम ड्रॉ है सर. हाँ सर. यस सर. एक सेकंड सर, एक मिनट. हाँ ठीक ठीक, आराम से. पहला वाला तो लिखा है ना शायद हाइपरबोला. यस सर. सपोज इसी में मैं कुछ और ग्राफ भी ड्रॉ कर सकता था. देखो, सो ऑन दिस एक्सिस लेट्स से जेड है, एंड सपोज इसमें एक ग्राफ है कुछ इस ऐसा, एक ग्राफ है कुछ ऐसा, और एक ग्राफ है लेट्स से कुछ ऐसा फॉर डिफरेंट एन के वैल्यूज. सो फॉर डिफरेंट एन, एक एन इक्वल टू वन का ग्राफ है इसमें, एक n इक्वल टू टू का ग्राफ है इसमें, और एक n इक्वल टू थ्री का ग्राफ है इसमें. कैन यू सजेस्ट मी आउट ऑफ रेड ब्लू एंड ग्रीन कौन सा n इक्वल टू वन का ग्राफ है, कौन सा n इक्वल टू टू के लिए, और कौन सा n इक्वल टू थ्री के लिए है? रेड वाला वन के लिए. रेड वाला थ्री के लिए और ग्रीन वाला वन. ग्रीन वन के लिए. वी नो एज एन इंक्रीजेस है ना, एज एन इंक्रीजेस वेलोसिटी शुड डिक्रीज है ना. तो एज एन इंक्रीजेस वेलोसिटी शुड डिक्रीज मींस ये वाला ग्राफ होना चाहिए था एन इक्वल टू थ्री के लिए. देखो ये परीक्षित बहुत अच्छा बच्चा है, वो बोल रहा है कि ब्लू वाला एन इक्वल टू टू है ना. और ये n इक्वल टू वन है. तो फॉर गिवन z एज n इंक्रीजेस वेलोसिटी विल डिक्रीज है ना. जैसे ही कुछ वेलोसिटी के कुछ ग्राफ हम लोगों ने एनालाइज किए, ऐसे ही हम लोग ग्राफ एनालाइज कर सकते थे रेडियस के लिए है ना. तो कभी भी ओरिजिन से पास नहीं होगा ये ग्राफ है ना. तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा डॉटेड लाइन दिखाऊं ओरिजिन के पास में है ना. सेम as per let's say radius is concerned rn, it is 0.53 times of n square divided by z and this much of angstrom. ye hai mere paas let's say radius.
यहाँ भी दो ग्रेफ हम लोग समझ लेंगे वन बाई वन. एक ग्रेफ है लेट्स से ऑन दिस एक्सिस सपोज इट इज आर एन एंड ऑन दिस एक्सिस लेट्स से इट इज जेड विद एन इक्वल टू कॉन्स्टेंट एंड इन अनदर ग्रेफ ऑन दिस एक्सिस अगेन लेट्स से इट इज आर एन and on this axis let's say it is n aur yahan z equal to constant hai to ek mein hum log n equal to constant rakh lete hain aur ek mein hum log z equal to constant rakh lete hain first wale case mein straight line hoga beta dhyan se dekho koi straight line nahi hai isme hai na abhi samjhaya tha beta So as z increases, as z increases, r n increase होगा कि decrease होगा? Sir decrease. Decrease. अच्छा देखो ये concept, ये देखो ना concept, ये देखो ना conceptually भी समझ सकते थे. कैसे समझ सकते थे? Z increases means number of proton increases है ना? As z means number of proton. तो जैसे जैसे nucleus में number of proton बढ़ते Do you think the nuclear force of attraction will also increase? Yes, sir. So nuclear force of attraction increase hota, to electron on an average nucleus ke jyada pass mein aata, to radius decrease ho jata hai na? Yes. Do you think again ye jo graph hoga, this will be same as this rectangular hyperbola? Yes, sir. Inversely proportional graph hai na? So ye wala jo graph hota, this will be rectangular hyperbola. अच्छा, I am more interested in second graph. Second graph कैसा आएगा? Parabola ना निश्चित. Yes, this will be something very similar to that of y equal to x square वाला graph है ना? Parabola. So y equal to x square वाला जो graph था, this graph is something let's say look like this है ना? This type of parabola. ये जो ग्राफ है इसको हम लोग बोल रहे होते हैं पैराबोला और ये वाला जो ग्राफ है यू विल सी इट इज हाइपरबोला है ना. तो एक पैराबोला है और एक हाइपरबोला है. अच्छा यहां थोड़ा सा हम लोग और इम्फेसाइज कर सकते थे इस ग्राफ को जैसा है ना. सपोज यहां मेरे पास है n equal to 1 similarly at a equal spacing kya aa jata n equal to 2 similarly at equal spacing it is n equal to 3 and at a equal spacing let's say it is n equal to 4 yahan mere paas aa jata let's say n ka value as 4 sir सर सर अभी आपने क्या बोला थोड़ा लैग हो रहा था. मैं कुछ नहीं बोल रहा था. मैं सिर्फ ये बोल रहा था कि भाई एक ग्राफ का नाम पैराबोला है और एक ग्राफ का नाम हाइपरबोला है और यहाँ हम लोग लेट्स से कुछ ग्राफ में थोड़ा और इम्फेसाइज कर लेते हैं कि n इक्वल टू 1, 2, 3, 4 ये एक्स एक्सेस पे है जो हॉरिजेंटल एक्सेस है और लेट्स से मेरे पास ये जो वाई एक्सेस है जहां ये इंटरसेक्ट कर रहा था Do you think ये रेडियस हो जाना चाहिए आर वन. यहाँ ये जो इंटरसेक्ट कर रहा था ये हो जाना चाहिए रेडियस एज आर टू. ये जो इसको इंटरसेक्ट कर रहा था ये रेडियस हो जाना चाहिए आर थ्री है ना. और ये वाला जो इंटरसेक्शन था ये हो जाना चाहिए था आर फोर. So do you think as per this graph is also concerned R2 minus R1 एक gap है. एक gap इसमें R3 minus R2 है और एक gap इसमें R4 minus R3 है. इन सब में से कौन सा gap maximum है? R4 minus R3. So as per this gap is concerned एक गैप इसमें ये है, एक गैप इसमें ये है और एक गैप इसमें ये है ना.
सो आर टू माइनस आर वन का गैप सबसे कम है, देन आर थ्री माइनस आर टू एंड देन आर फोर माइनस आर थ्री का गैप सबसे ज्यादा है. So here further we can say as n increases, फिर धीरे धीरे तुम लोग शायद मेरी ऐसे कुछ टर्मोलॉजी सीख जाओगे कि n arrow upward means as n increases, है ना? So as n increases you can see spacing, spacing between orbits, spacing between orbits continuously increases. So as n increases, spacing between orbits continuously increases. Means here you can just try to imagine कि भाई let's say अगर ये मेरा nucleus होता plus ze और ये अगर n equal to 1 first orbit है and suppose ये n equal to 2 वाला orbit है then this may be let's say n equal to 3 वाला orbit and same let's say this may be n equal to 4 वाला orbit and so on. तो जो स्पेसिंग बिटवीन ऑर्बिट्स है इट विल कंटिन्यूअसली इंक्रीज. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? यस सर. यस सर. एक और क्वेश्चन तुम लोग कर सकते हो जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं इसके बेस पे. दैट्स अ क्वेश्चन इज इफ लेट्स से बोर्स मॉडल इज एप्लीकेबल. If Bohr model is applicable to all single electron cation and mass of electron remain constant, the mass of electron remain constant even at high speed, even at higher speed. We know अगर थोड़ा थोड़ा हम लोग स्पीड बढ़ाते तो मास भी चेंज होता है ना. बट लेट्स से हम लोगों ने मास ऑफ इलेक्ट्रॉन को भी कॉन्स्टेंट एज्यूम कर लिया है इवन एट हायर स्पीड. देन फाइंड आउट then find out maximum number, find out maximum number of maximum number of atoms, maximum number of atoms या maximum number of element हम लोग लिख सकते हैं. maximum number of elements, maximum number of element possible in nature. मैक्सिमम कितने एलिमेंट पॉसिबल हो सकते हैं इस नेचर में, है ना.
118 नहीं भाई 118 आंसर नहीं है. अच्छा obviously you have to use this theory जो हम लोग पढ़ रहे हैं अभी है ना. So if Bohr model is applicable to all single electron cation and mass of electron remain constant even at higher speed, then find out maximum number of element possible in nature. 1 infinity नहीं नहीं भी ऐसे गंदे गंदे आंसर नहीं करो. अच्छा वाला आंसर बताओ. अच्छा मैं एक और हिंट तुम लोगों को दे सकता हूं क्या. ये लेट्स से अल्टीमेट स्पीड सर समझ ऑफ एनी ऑब्जेक्ट जो किसी भी ऑब्जेक्ट का मैक्सिमम स्पीड हो सकता है विच इज 3×10⁸ मीटर पर सेकेंड. इससे ज्यादा स्पीड हो ही नहीं सकता किसी का है ना. Yes, कुछ 137 शायद एटॉमिक नंबर मैक्सिमम फिजिबल है ना. सर यही आ रहा. यस सो एज पर आंसर इज कंसर्न वी नो वेलोसिटी शुड बी इक्वल टू 2.18×10⁶ जेड डिवाइडेड बाई एन मीटर पर सेकेंड. सो डू थिंक जो मैक्सिमम स्पीड है जो मैक्सिमम स्पीड है वो 2.18×10⁶ मैक्सिमम स्पीड के लिए z क्या हो जाना चाहिए मैक्सिमम और n क्या हो जाना चाहिए मिनिमम. n इज मिनिमम बेसिकली है ना. एंड दिस स्पीड शुड बी लेस देन इक्वल टू 3×10⁸ उससे ज्यादा स्पीड नहीं हो सकता है ना सर. तो अगर उसके आगे एलिमेंट डिस्कवर हुए तो उनकी स्पीड एक्सीड कर लेंगे ना. नहीं नहीं बेटा लोग का ये फार्मूला एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि जैसे जैसी स्पीड बढ़ती है ना मास भी चेंज होगा तो ये जो 2.18 वाला फैक्टर है ना वो नहीं आएगा है ना. अच्छा तो वो डिक्रीज हो जाएगा सर. हाँ तो हम लोगों ने ये थियोरेटिकल हम लोग मास कम हो जाएगा मतलब मास बढ़ जाता है बेटा जैसे जैसे स्पीड बढ़ती है बढ़ जाता है. तो एनीवे यहां से मैं कुछ कैलकुलेशन कुछ ऐसा कर सकता था 2.18×10⁶ times of maximum value of z divided by 1 hai na n ka value and it should be less than equal to 3×10⁸ aur yahan se hum log maximum possible value of z nikal sakte the fir hai na. So maximum possible value of z will be let's say 300 divided by 2.18 hai na. एक कितना आता है प्रिसाइजली कैलकुलेटर से कितना आ रहा है. ये जो एटॉमिक नंबर है वो कैलकुलेटर से 137.614 मतलब 137 पॉइंट समथिंग आ रहा है ना इसका मतलब. सर तो 138 होगा. नहीं 137 ही होगा ना मैक्सिमम वैल्यू फिर. हां सो हियर मैक्सिमम वैल्यू विल बी 137. मैं अगर यहाँ z जो precisely जो डिनो ये सब कैलकुलेशन है अगर वो कुछ 137 पॉइंट समथिंग है ना तो मैक्सिमम इंटीजर जो हो सकता है वो 137 ही हो सकता है फिर है ना. तो अगर एटॉमिक नंबर ही मैक्सिमम 137 तक जा सकता है और एवरी एलिमेंट इज कैरेक्टराइज्ड बाय इट्स एटॉमिक नंबर नो टू एलिमेंट कैन हैव सेम एटॉमिक नंबर है ना. So you can say maximum number जो element possible है वो 137 हो सकते थे है ना. So you can say according to this theory, according to this question है ना. But obviously मतलब if you see otherwise there can be many element possible है ना. But as per this question is concerned number of element इतने ही हो सकते थे है ना. So is it clear? Yes sir. Yes sir. बेटा तुम लोग को लास्ट लेक्चर में जो तुम लोग को असाइनमेंट मैंने दिया था